दोस्तों, इतनी सारी गाड़ी में से तो पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सा गाड़ी चोर चोरी करके ले जा रहा है। लेकिन चलो देखते हैं हम पहचान पाते हैं कि नहीं। मुझे तो लग रहा है यही गाड़ी को चोर चोरी करके ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। लेकिन ये क्या, इस गाड़ी का तो कचुम्बर बन गया।